आखिर शेरों ने ये कैसा मास्क बना दिया? शेरों का बनाया हुआ मास्क लोग दूर दूर से लेने आते थे, पर आज रात उसके घर के बाहर किसी चीज की आवाज आती है। शेरू बाहर जाके देखता है पर कोई दिखाई नहीं देता, पर अचानक एक बड़ा डरावना चेहरा वाला आदमी आ जाता है। शेरू बहुत ज्यादा डरने लगता है, पर आदमी एक बॉक्स में बहुत सारे पैसे देता है। शेरू इतने सारे पैसे पाकर बहुत खुश हो जाता है। आदमी शेरू को एक असली इंसान जैसा दिखने वाला मास्क बनाने को बोलता है। शेरू लालच में आकर ठीक है बोलता है और फिर मास्क बनाने में जुट जाता है, पर काफी मेहनत के बाद भी मास्क नहीं बना पाता और अगले दिन वो आदमी फिर मास्क लेने आता है। शेरू अपना बनाया हुआ मास्क आदमी को देता है। आदमी मास्क लेकर चला जाता है, पर वो वाला मास्क नहीं जो शेरू ने बनाया था।